आज हम कुछ ज़रूरी बातें जानेंगे जिनके द्वारा हम अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। दोस्तों, सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है और सर्दियां शुरू होते ही लोगों में सर्दी, खांसी, सीने में जकड़न, गले में खराश, कफ इत्यादि परेशानियां शुरू हो जाती हैं। वैसे तो ये आम समस्याएं हैं और ज़रूरी नहीं कि यह समस्याएं होने पर हर बार डॉक्टर के पास ही जाकर दवाई ली जाए। इन समस्याओं को दूर करने के लिए सारे उपाय हमारे किचन में ही मौजूद हैं। पुराने समय में हमारी दादी और नानी भी यही नुस्खे अपनाकर घर के छोटे बच्चों को स्वस्थ रखती थी। तो चलिए जानते हैं इन उपायों के बारे में। नंबर 1, लौंग और शहद का सेवन। खांसी और जुकाम होने पर लौंग का सेवन करें। लौंग को पीसकर शहद में मिलाकर दिन में 2 या 3 बार खाने से खांसी में बहुत राहत मिलती है। नंबर 2, तुलसी और अदरक की चाय। जब भी खांसी से परेशान हो या फिर बहती नाक से परेशान हो तो तुलसी और अदरक को डालकर चाय बनाएं और इसका सेवन करें। खांसी और जुकाम में तुरंत आराम मिलेगा। नंबर 3, शहद और अदरक का रस। जुकाम, खांसी या कफ से परेशान होने पर शहद व अदरक के रस को हल्का सा गर्म करके उसका सेवन करें तो बहुत राहत मिलती है। नंबर 4, भाप लेना। जब भी सर्दी खांसी हो जाए तो भाप लेने से बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। इससे बंद नाक खुलती है और कफ ढीला हो जाता है। आप सादा पानी की भाप ले सकते हैं या फिर पानी में कुछ बूंदे टी ट्री ऑयल या फिर लौंग की तेल की डालकर उसकी भी भाप ले सकते हैं, जिससे बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। नंबर 5, गरारे करना। अगर आपको सर्दी, खांसी, कफ या गले की जकड़न हो जाए तो नमक के पानी से गरारे करने से बहुत राहत मिलती है। गला साफ होता है, सीने की जकड़न भी ठीक होती है। नंबर 6, हल्दी, शहद, काली मिर्च का काढ़ा। 4-5 काली मिर्च, 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच हल्दी को 1 कप पानी में मिक्स करके रात भर के लिए रख दें और उसको सुबह धीमी आंच पर 2 या 3 मिनट उबालकर काढ़ा बनाकर इसका सेवन करें। सर्दी खांसी में बहुत राहत मिलेगी। नंबर 7, लहसुन का प्रयोग। सर्दी खांसी होने पर किसी भी तरह की सूप या शोरबे में लहसुन की कुछ कलियों को डालकर तब उसका सेवन करें, बहुत आराम मिलेगा। लहसुन की कुछ कलियों को कुचलकर शहद के साथ मिक्स करके इनका सेवन करने से भी सर्दी खांसी में बहुत आराम मिलता है। नंबर 8, मुलैठी का उपयोग। 1 छोटा चम्मच मुलैठी पाउडर आधा ग्लास पानी में 2 मिनट तक उबालें और फिर इसको हल्का गरम गरम ही पिएं। सर्दी खांसी में बहुत आराम मिलेगा। तो हमने यहाँ पर आपको बहुत सारे उपाय बताए हैं जिनको अपनाकर सर्दी खांसी में आप राहत महसूस कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये सावधानी बरतनी होगी कि अगर बच्चे 7 या 8 साल से छोटे हैं तो डॉक्टर की सलाह पर ही ये उपाय उनके लिए अपनाएं। पर अगर बच्चे 7-8 साल से बड़े हैं तो आप बेझिझक इन उपायों को घर पर ही करके उनको आराम दिला सकते हैं। यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।